So hi everyone, today I am in the DLF Golf Links in the campus of DLF Aralias, Magnolias and Camellias in the Golf Link Drive. Such a beautiful place, such a beautiful entry for Aralias, Magnolia, Camellia. It's called the heaven inside the Gurgoan. आप देखिए जो लैंडस्केपिंग है, जो ग्रीनरी है, जो एक मेस्मराइजिंग व्यू है पूरा गोल्फ लिंक ड्राइव का, Aralias, Magnolias, Camellias का, that is the next level. That is the next level product which you have it here. So once you are in the Gurgaon, that is what you can vouch for. और ये एक ऐसा प्रोडक्ट है which you cannot buy with money. Your profile is shortlisted, it is scanned, verified by one of the top managements of the DLF. अगर सारी टर्म्स एंड कंडीशंस को आप फुलफिल करते हैं, अगर यू आर एलिजिबल टू बाय दिस प्रॉपर्टी ऑफ DLF Aralias, Magnolia, Camellias, तो फिर आपको इन्विटेशन भेजा जाता है प्रोफाइल आपकी स्कैन करके, और देन यू आर अलाउड टू बाय दिस प्रोडक्ट ऑफ DLF Aralias, Magnolia एंड Camellias. आप गोल्फ ड्राइव देखिए, इतना ब्यूटीफुल गोल्फ ड्राइव है, इतना ब्यूटीफुल, इतना मेस्मराइजिंग व्यू है पूरे के पूरे कैंपस का. इट्स सो ब्यूटीफुल, इट्स नेक्स्ट लेवल. जैसे कि आप किसी विलेज में या कैसी, मतलब कहते हैं ना, यू आर इनसाइड द सिटी बट यू आर इनसाइड जंगल, यू आर इनसाइड द फॉरेस्ट. एप्पल का कैंपस देख लीजिए, गूगल का कैंपस देख लीजिए, अमेजॉन का कैंपस देख लीजिए. दैट इज ऑल सराउंडेड बाय द लैप ऑफ नेचर, दैट इज ऑल सराउंडेड बाय द आर्ट ऑफ शेयर लग्जरी. और वहीं पर अगर इफ यू आर अलाउड टू लिव, कि आप अपना काम करो, यू हैव सच अ ग्रीनरी, सच अ लैंडस्केप ग्रीन. आप खुद ही देख लीजिए कितने ट्रीज हैं, कितने डेंस ट्रीज हैं. ऐसा लग रहा है कि आई एम जस्ट वॉकिंग अवे इनसाइड अ फॉरेस्ट. तो ये वाली जो फीलिंग है ना, ये सिर्फ DLF ही क्रिएट कर सकता है कि यू आर इनसाइड द सिटी बट यू आर सराउंडेड बाई such amazing, such beautiful trees, nature, greenery, landscaping, water bodies. आपकी स्पीड लिमिट मेंटेन है, और क्या चाहिए आपको. यू मतलब दिस इज व्हाट, कि भाई नेचर से बड़ी कोई ग्रीनरी नहीं होती, नेचर से बड़ी कोई देयर इज नो नथिंग यू कैन बॉट दिस नेचर को आप नहीं खरीद सकते. इट इज प्राइसलेस, उनकी कोई कीमत ही नहीं है, उनका कोई प्राइस ही नहीं है नेचर का. तो ये जो आप सामने देख रहे हैं, दिस इज Magnolias, Aralias, Magnolia, Camellias, and then you have the beautiful golf drive for Aralias, Magnolias and Camellias. So this is the drive for Camellias. It's a very beautiful project, very beautiful property. It's by invitation product. Speed limit is being maintained here, 40 kmph. तो गोल्फ लिंक्स का जो पवेलियन है वहाँ पर इवेंट हो रहा है, वहीं पर अपन को जाना है फॉर द लॉन्चिंग ऑफ DLF द आर्बर सेक्टर 63. ये बहुत ही शानदार क्लब है. दिस इज वन ऑफ द बेस्ट क्लब हाउस इन द एंटायर दिल्ली NCR ऑफ DLF द Camellias. बहुत ही ब्यूटीफुल क्लब है. दिस इज द pavilion entry for visitors. ये DLF का जो इवेंट हो रहा है वो दैट इज यहीं पे हो रहा है. अच्छा, तो पार्किंग भी वहीं पे ही है. चलिए, थैंक यू भैया. बहुत ही ब्यूटीफुल है. ये शायद Camellias की विजिटर्स पार्किंग है, जो दिस इज द थिंग. आप देखिए कितना ब्यूटीफुल नाइट व्यू है. सो सच mesmerizing, such a very beautiful night view which you have it. So this is the level of security which you have it here.